नमस्कार, आप देख रहे हैं एसएसएन न्यूज। मैं छाया। झारखंड में फिलहाल मौसम सामान्य बना हुआ है। राजधानी रांची समेत कई जिलों में हल्के और आंशिक बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश की संभावना नहीं है। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिम बंगाल के गंगई इलाकों और झारखंड के दक्षिणी हिस्सों पर एक हल्का साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना रहेगा, जिससे राज्य के कुछ जिलों में जैसे धनबाद, बोकारो, खूंटी, सिमडेगा, गुमला और सिंहभूमि में आंशिक बादल दिखाई देंगे। आपको बता दें कि रांची का अधिकतर तापमान 29.7 है और न्यूनतम तापमान 19.8 है। पूरे राज्य का अधिकतर तापमान 24.9 है और 34 के बीच है। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार आने वाले 5 दिनों तक झारखंड में मौसम लगभग शुष्क रहेगा, यानी फिलहाल राहत, लेकिन बारिश की संभावना है। आप देख रहे थे एसएसएन न्यूज और ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें।